क्या आपने कभी सोचा है कि रुद्राक्ष की पहचान कैसे करें? आज हम आपको बताएंगे रुद्राक्ष की असली पहचान करने का तरीका। पहले देखें कि रुद्राक्ष की सतह कैसी है। असली रुद्राक्ष की सतह में छोटे छोटे दाने होंगे। दूसरा, रुद्राक्ष को पानी में डालें। असली रुद्राक्ष डूब जाएगा जबकि नकली तैर सकता है। तीसरा, रुद्राक्ष को हाथ में घुमाकर देखें। असली रुद्राक्ष एक दिशा में बराबर घूमता है। अंत में विशेषज्ञ से जांच कराएं। अब आप असली और नकली रुद्राक्ष में फर्क पहचान सकते हैं। यदि ये जानकारी आपके लिए उपयोगी रही तो चैनल को सब्सक्राइब करें।